Hello students, how are you all? Yes, we are discussing our chapter 3, that is metals and non-metals. And in this chapter we have already discussed the chemical properties of the metals in our last video. Now it's a time to discuss the chemical properties of the non-metals. So yes, we are going to study the chemical properties of the non-metals one by one, and we try to relate these properties with the metals too. Okay, so now first chemical properties of the metal, non-metal, is reactivity with oxygen. Yes, we have already discussed that when metals reacts with oxygen, they form the metal oxide. Like sodium, when reacts with oxygen, it will form sodium oxide. And this sodium oxide can dissolve in water to form sodium hydroxide, which is basic in nature. So yes, this thing we have already discussed. Basic means turns red litmus to blue. Now it's a time to discuss our next property of the non-metals. Non-metals like carbon can react with oxygen. They can also react with oxygen to form their respective oxides like carbon dioxide. And this carbon dioxide, when dissolves in water, it can also dissolve in water to form a carbonic acid. So yes, their properties are exactly same. They can also react with oxygen to form their respective oxides, and these respective these oxides can dissolve in water to form their acids. Actually, carbonic acid can turn blue litmus to red. That's why we can say it as an acidic oxide. This is an acidic oxide, as it can turn the blue litmus to red. Okay? So from this thing, with the help of the litmus paper, we can find out the nature of this oxide also and this acid also. ठीक है, सो यस, यहाँ पे हम बहुत बार ये चीज डिस्कस करेंगे जो आपको बहुत अच्छे से आनी चाहिए. व्हेन द कार्बन विल रिएक्ट विद ऑक्सीजन इन द सफिशियंट सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन. यस, सफिशियंट और एक्सेस सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन, जहां पे ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं है, जितनी भी चाहिए उतनी मिल जाए, तो वहां पर हम इस पर्टिकुलर रिएक्शन को बोलते हैं ऑक्सीडेशन. ऑक्सीडेशन आप लोगों ने फर्स्ट चैप्टर में डिस्कस किया ही हुआ. ऑक्सीडेशन मींस एडिशन ऑफ ऑक्सीजन. सो हियर वी आर डायरेक्टली एडिंग द ऑक्सीजन, दैट मींस इट इज अगेन ऑक्सीडेशन रिएक्शन. सो यस, दिस इज एन ऑक्सीडेशन रिएक्शन. एंड व्हेन दिस ऑक्सीडेशन रिएक्शन टेक्स प्लेस इन द एक्सेस और इन द सफिशियंट सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन, इट इज नोन एज कंप्लीट ऑक्सीडेशन. Here carbon will show the complete oxidation or it will form the carbon dioxide. तो यहाँ पर हमारे पास एक चीज आती है. Whenever the carbon reacts with oxygen in a sufficient supply or in the excess supply, then always it will show the complete oxidation to form the carbon dioxide. But when oxygen supply is not sufficient, it is in little amount, then carbon will not form carbon dioxide, it will form carbon monoxide. And इस reaction को हम बोलते हैं incomplete oxidation. So yes, in case of the carbon, two types of oxidation reaction can take place. One is complete oxidation, one is incomplete oxidation. Always and always in complete oxidation, the product will be carbon dioxide, and always and always in incomplete oxidation, the product will be carbon monoxide. This thing you have to keep in your mind. A question can come like, where we are burning. Burning means हम oxygen को supply कर रहे हैं. We are burning carbon in the deficient supply of air. Then what will be the product? ठीक है, और आगे इससे related कोई और question joining में आ सकता है, जो fourth chapter के अंदर हम detail में discuss करेंगे. तो यस, इस तरह से ये चीज हमें अच्छे से पता होनी चाहिए. एंड द नेचर ऑफ दीज ऑक्साइड्स आर एसिडिक, वी कैन कैलकुलेट दीज नेचर्स विद द हेल्प ऑफ द लिटमस पेपर. और लिटमस पेपर विल शो द चेंज इन कलर, इट विल टर्न्स इनटू ब्लू टू रेड इन कलर.
ठीक है. तो सेम काइंड ऑफ रिएक्शन कैन हैपन्स विद द सल्फर. सल्फर विल रिएक्ट विद ऑक्सीजन टू फॉर्म द सल्फर डाइऑक्साइड एंड दिस अगेन कैन डिजोल्व इन वॉटर टू फॉर्म द सल्फ्यूरस एसिड. इट्स नॉट सल्फ्यूरिक एसिड, इट्स सल्फ्यूरस एसिड. एंड यस वी नो दैट कि द गैस, द नेचर ऑफ द गैस कांट बी कैलकुलेटेड विद द हेल्प ऑफ द ड्राई लिटमस पेपर. इट कैन ओनली बी कैलकुलेटेड विद द हेल्प ऑफ द वेट लिटमस पेपर. क्योंकि इसके अंदर रिएक्शन होने के लिए पानी जरूरी है. अगर मैं बोलूँ कि वॉट विल बी द रिएक्शन ऑन द ड्राई लिटमस पेपर, यहाँ पे ड्राई लिटमस पेपर पे क्या रिएक्शन होगी, तो नो रिएक्शन और नो चेंज इन द कलर, बट इट विल शो चेंज इन कलर इन वेट लिटमस पेपर एंड इन केस ऑफ द वेट लिटमस पेपर इट विल टर्न्स इनटू ब्लू टू रेड इन कलर. सो दिस इज अ रिएक्शन ऑफ द नॉन मेटल्स विद द ऑक्सीजन. सो आवर नेक्स्ट रिएक्शन इज रिएक्टिविटी विद वॉटर. इफ द रिएक्शन विल टेक्स प्लेस देन इट विल टेक्स प्लेस लाइक दिस. Cl2 will react with water. ठीक है, यहाँ पर हाइड्रोजन जो है इट्स ऑक्सीडेशन स्टेट इज प्लस वन. मीन्स क्लोरीन हैव टू गिव इलेक्ट्रॉन टू हाइड्रोजन फॉर दिस रिएक्शन एंड दिस इज नॉट पॉसिबल. नॉन मेटल्स कैन नॉट गिव इलेक्ट्रॉन्स. नॉन मेटल्स का नेचर ही नहीं है इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट करने का या लूज करने का. उनका नेचर है सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स को गेन करने का और इन सम केसेस दे कैन शेयर द इलेक्ट्रॉन दैट एट मैक्स. ये या तो सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स को शेयर कर सकते हैं या तो ले सकते हैं, किसी और से दे नहीं सकते. सो यहाँ पर तो देना पड़ेगा. दैट मीन्स दिस रिएक्शन विल नॉट टेक्स प्लेस एट ऑल. नॉन मेटल्स कैन नॉट रिएक्ट विद वॉटर. वो वॉटर के साथ रिएक्ट ही नहीं करते हैं. नाउ हमारे पास नेक्स्ट रिएक्शन क्या है, रिएक्टिविटी विद एसिड्स. कोई भी एसिड है उसके साथ कोई भी नॉन मेटल अगर हम रिएक्ट करेंगे, इफ द रिएक्शन विल टेक्स प्लेस देन इट विल टेक्स प्लेस लाइक दिस. ये ऐसा ही कोई रिएक्शन होगा. हियर ऑल्सो हाइड्रोजन इज प्रेजेंट इन प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट. मीन्स नॉन मेटल हैव टू गिव द इलेक्ट्रॉन टू हाइड्रोजन फॉर द रिएक्शन टू टेक्स प्लेस एंड दिस कांट बी पॉसिबल. नॉन मेटल किसी को इलेक्ट्रॉन दे ही नहीं सकते यहाँ पे, तो इस केस में उन्हें हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन देना पड़ेगा इस रिएक्शन को होने के लिए. दैट मीन्स दिस रिएक्शन कांट टेक्स प्लेस. नॉन मेटल डू नॉट रिएक्ट विथ एसिड्स. तो यहाँ पर हमें पता लगा कि नॉन मेटल कैन रिएक्ट विथ ऑक्सीजन बट एज लाइक द मेटल्स, बट द नॉन मेटल्स कैन नॉट रिएक्ट विद वॉटर एंड कैन नॉट रिएक्ट विद एसिड, बट मेटल्स कैन रिएक्ट विद वॉटर एज वेल एज मेटल कैन रिएक्ट विद एसिड टू. सी एस स्टूडेंट्स, नाउ आवर नेक्स्ट रिएक्शन इज रिएक्शन ऑफ द नॉन मेटल्स विद सोल्ट सोल्यूशन. इन द सोल्ट सोल्यूशन वन पर्टिकुलर एलिमेंट डिस्प्लेसेज द अदर एलिमेंट इफ द रिएक्शन इज टेकिंग प्लेस. मेटल्स के केस में भी हमने किया था, उसके बेसिस में हमने रिएक्टिविटी सीरीज किया था. सो मोर रिएक्टिव मेटल कैन डिस्प्लेस द लेस रिएक्टिव मेटल्स फ्रॉम इट्स सोल्ट सोल्यूशन. यहां पर भी सेम कंसेप्ट होगा. द मोर रिएक्टिव नॉन मेटल कैन डिस्प्लेस द लेस रिएक्टिव नॉन मेटल फ्रॉम इट्स सोल्ट सोल्यूशन. लाइक वी आर हैविंग वन एग्जाम्पल, सोडियम ब्रोमाइड प्लस क्लोरीन. यस द रिएक्शन विल टेक्स प्लेस और नॉट, ये हमारा क्वेश्चन है. अगर हम याद करते हैं हमारे फिफ्थ चैप्टर को, द पीरियोडिक क्लासिफिकेशन, इन दैट चैप्टर आई टोल्ड यू द रिएक्टिविटीज ऑफ द नॉन मेटल्स कि हाउ दे विल वेरी विद द इन द पीरियड और इन द ग्रुप, कि वो किस तरह से वेरी करती हैं. इफ यू रिमेम्बर दैट कंसेप्ट देन यू मस्ट नोज दैट ये हमारे पास नॉन मेटल्स हैं, ये हमारे पास नॉन मेटल्स हैं एंड द रिएक्टिविटी, जैसे ही हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं देन द रिएक्टिविटी इंक्रीजेस क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स लेने की टेंडेंसी बढ़ रही है. सो मोर इज द टेंडेंसी टू गेन इलेक्ट्रॉन, मोर इज द रिएक्टिविटी इज इन केस ऑफ द नॉन मेटल्स. एंड हियर ऑल्सो एज वी गोइंग डाउन इन अ ग्रुप द टेंडेंसी टू गेन इलेक्ट्रॉन डिक्रीजेज एज द साइज इंक्रीजेस, तो रिएक्टिविटी ऑफ द नॉन मेटल डिक्रीजेज. बेसिकली क्या है, जब हम लेफ्ट टू राइट जाएंगे रिएक्टिविटी इंक्रीजेस, अप टू डाउन जाएंगे इन अ ग्रुप देन इट विल डिक्रीजेस. तो ऑब्वियसली द ब्रोमीन इज लेस रिएक्टिव देन क्लोरीन, ये वाला कंसेप्ट अगर आपको याद है
तो यहां से हमें ये पता लगेगा कि क्लोरीन इज मोर रिएक्टिव देन ब्रोमीन, ठीक है। तो डोंट फॉरगेट ऑल द कंसेप्ट्स, इसीलिए ये चैप्टर आपको पहले करवाया गया था ताकि आपको ये सिंबल सारे के सारे याद हों, और सेकंड थिंग आपको रिएक्टिविटीज पता हो सो दैट वी कैन डू द आर चैप्टर्स वेरी इजीली, तो अब आपको यहाँ से हेल्प मिलेगा। तो यस, यहाँ पे जो क्लोरीन है इट इज मोर रिएक्टिव देन ब्रोमीन, सो ऑब्वियसली द रिएक्शन विल टेक्स प्लेस एंड द प्रोडक्ट विल बी सोडियम क्लोराइड प्लस ब्रोमीन गैस। तो बैलेंसिंग यू कैन डू बाय योर ऑन। तो इस तरह से ये हमारे पास गैस है और ये एक्वा सॉल्यूशन है, तो इस तरह से हमारे पास रिएक्शन हो जाएगा। नॉन मेटल्स कैन ऑल्सो डिस्प्लेस द लेस रिएक्टिव नॉन मेटल्स फ्रॉम इट्स सॉल्यूशन, जैसे मेटल्स के केस में था वैसे ही सेम नॉन मेटल्स के केस में है। मेटल्स के केस में हमने रिएक्टिविटी के लिए रिएक्टिविटी सीरीज कर लिया पूरा का पूरा, लेकिन नॉन मेटल्स के केस में हमने ऑलरेडी ये कंसेप्ट डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। तो नाउ आवर नेक्स्ट रिएक्शन इज रिएक्शन ऑफ नॉन मेटल्स विथ क्लोरीन। यस, रिएक्शन ऑफ नॉन मेटल्स विथ क्लोरीन, वो क्लोरीन के साथ क्या रिएक्ट करते हैं और करते हैं तो कैसे करते हैं। यस, हमारे पास एक सिंपल सा मैं एक एग्जाम्पल ले लेती हूँ, लाइक कार्बन। ओके, आई विल टेक कार्बन। It can react with chlorine to form carbon tetrachloride. इसके अलावा अगर हम बात करते हैं हाइड्रोजन गैस can also react with chlorine to form hydrogen chloride. ठीक है, ये रिएक्ट कर सकते हैं क्लोरीन के साथ, ये हमें इन रिएक्शन से पता चल रहा है। नाउ इट्स अ टाइम टू डिस्कस व्हाट विल बी द नेचर ऑफ दिस क्लोराइड व्हिच इज फॉर्म्ड आफ्टर द रिएक्शन। ये जो क्लोराइड बना है इसका नेचर कैसा है और ये क्या है। तो बेसिकली बेटा, हमने जब मेटल्स को डिस्कस किया था, मेटल्स कैन ऑल्सो रिएक्ट विद क्लोरीन टू फॉर्म मेटल क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड, और यहाँ पर भी ये क्लोरीन के साथ रिएक्ट कर रहे हैं। इन दैट केस द क्लोराइड नेचर इज आयोनिक बिकॉज इट इज लूजिंग द इलेक्ट्रॉन, इट इज गेनिंग द इलेक्ट्रॉन, सो अल्टीमेटली इट इज प्रेजेंट इन प्लस वन स्टेट माइनस वन स्टेट। तो दैट मीन्स इट इज एन आयोनिक कंपाउंड। आयोनिक मीन्स अ फोर्स, इलेक्ट्रोस्टेटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन प्रेजेंट बिटवीन द मॉलिक्यूल्स एंड विच इज द स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। बहुत ही स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है, तो इसका मतलब है ये बहुत स्ट्रॉन्गली बाउंडेड है। एंड वन मोर थिंग, एज इट इज मेड अप ऑफ द आयंस, आयंस आर ऑल्सो नोन एज द इलेक्ट्रोलाइट्स, सो दैट मीन्स दे कैन कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी इन द सोल्यूशन स्टेट और इन द मोल्टन स्टेट। दो चीजें हुई, एक तो ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते हैं और एक ही आयोनिक बोन बनाते हैं, ठीक है। बट हेयर इन दिस केस द कंडीशन इज एग्जैक्टली रिवर्स्ड। द क्लोराइड्स फॉर्म्ड बाय द नॉन मेटल्स आर कोवेलेंट इन नेचर, दे आर कोवेलेंट क्लोराइड्स। एज दीज क्लोराइड्स फॉर्म्ड बाय द शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, सो दैट मीन्स दे फॉर्म द कोवेलेंट कंपाउंड्स। हमने ये वाला चीज भी फिफ्थ चैप्टर में डिस्कस किया था, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स कंबाइंस टूगेदर टू फॉर्म द आयोनिक बॉन्ड, नॉन मेटल्स कंबाइंस टूगेदर टू फॉर्म द कोवेलेंट बॉन्ड, हमने डिस्कस किया था वो। अब यहाँ पे उस चीज को डिस्कस करके जो हमने उसके बेस्ड पे कोई चीज डिस्कस करनी है तो वो यहाँ पर है। तो यहाँ पर हमने देखा द क्लोराइड्स फॉर्म्ड बाय द कार्बन आर कोवेलेंट इन नेचर। कोवेलेंट मीन्स द शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स टेक्स प्लेस, ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन डज नॉट टेक्स प्लेस, ठीक है। तो शेयरिंग करने से क्या हुआ कि हेयर कार्बन इज नॉट फ्री और नॉट प्रेजेंट इन द आयोनिक स्टेट, वो अपनी आयन्स की फॉर्म में नहीं है, वो बाउंडेड स्टेट में है। दैट मीन्स नो इलेक्ट्रोलाइट्स आर प्रेजेंट। इफ द इलेक्ट्रोलाइट्स आर नॉट प्रेजेंट इन द सॉल्यूशन, देन हाउ द सॉल्यूशन कैन कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, दैट मीन्स इट इज नॉन कंडक्टिंग इन नेचर। द क्लोराइड्स फॉर्म्ड बाय द नॉन मेटल्स आर नॉन कंडक्टिंग इन नेचर, दे डू नॉट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है।
तो ये बिल्कुल कॉन्ट्राडिक्टरी है. ये इलेक्ट्रोलाइट्स देते हैं, दे कैन कंडक्ट द इलेक्ट्रिसिटी, दे कैन नॉट कंडक्ट द इलेक्ट्रिसिटी. नाउ आवर लास्ट एंड द नेक्स्ट रिएक्शन इज रिएक्शन ऑफ द नॉन मेटल्स विद हाइड्रोजन. दे कैन ऑल्सो रिएक्ट विद हाइड्रोजन टू फॉर्म अ कोवेलेंट कंपाउंड बाय शेयरिंग द इलेक्ट्रॉन्स. तो यस, दे कैन कंबाइंस विद हाइड्रोजन टू फॉर्म द कोवेलेंट कंपाउंड. मिथेन गैस, यस इट इज मिथेन, इट इज इम्पोर्टेंट. ये आपको पता होना चाहिए मिथेन क्या है. ये आपको फिजिक्स में भी मिथेन गैस का, यहाँ पे जब सोलर गोबर गैस की बात करोगे तो वहां पर आएगा मिथेन क्या है. मिथेन रिलीज होता है तो इसका फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए. उसके अलावा वी विल डिस्कस दिस मिथेन इन आवर फोर्थ चैप्टर ऑल्सो. ठीक है, तो मिथेन का फॉर्मूला आपको याद करना है, अदरवाइज इट इज अ कॉमन टर्म. तो यहाँ पर कार्बन कैन रिएक्ट विद हाइड्रोजन टू फॉर्म द मिथेन गैस. सल्फर कैन रिएक्ट विद हाइड्रोजन टू फॉर्म H2S गैस. तो बेसिकली हाइड्रोजन सल्फाइड गैस. तो बेसिकली दे कैन रिएक्ट विद हाइड्रोजन टू फॉर्म द कोवेलेंट कंपाउंड्स. कोवेलेंट मीन्स बाय द शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एंड दे डू नॉट कंडक्ट द इलेक्ट्रिसिटी. सो दिस इज अबाउट द रिएक्शंस ऑफ द नॉन मेटल्स, केमिकल रिएक्शंस ऑफ द नॉन मेटल्स. नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस द यूजेस ऑफ मेटल्स एंड नॉन मेटल्स. हमने पूरे चैप्टर में मेटल्स एंड नॉन मेटल्स डिस्कस किया है. सो वॉट आर द यूजेस ऑफ द मेटल्स एंड नॉन मेटल्स. यस, मेटल्स के अगर हम यूजेस की बात करें तो यस, वेयर वी आर यूजिंग मेटल्स, नंबर ऑफ मेटल्स आर प्रेजेंट इन द नेचर. हमने किया पीरियोडिक टेबल में भी 118 एलिमेंट्स में से अप्रोक्सीमेट 90 आर द मेटल्स. तो यस, इतने सारे मेटल्स हैं तो उनके यूजेस भी इतने ही सारे होंगे. लाइक कॉपर, एल्यूमिनियम, ये हमारे पास मेटल्स हैं. इनको हम यूज करते हैं इन मेकिंग द वायरिंग, वायर्स बनाने का, जो भी हमारे केबल्स वगैरह जो सब कुछ है, वायर्स जो भी हम यूज करते हैं, मोस्ट ऑफ द वायर्स आर मेड अप ऑफ द कॉपर एंड एल्यूमिनियम. एंड नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं जिंक, जिंक इज यूज्ड इन द गैल्वेनाइजेशन ऑफ द आयरन. उसको प्रिवेंट करता है कोरोजन से, तो वहां हम जिंक को यूज करते हैं. नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं गोल्ड, सिल्वर एंड गोल्ड. अगर हम गोल्ड और सिल्वर की बात करते हैं, दे आर यूज्ड इन मेकिंग ज्वेलरी. तो हम ज्वेलरी बनाते हैं, एज दे आर नॉन कोरोसिव इन नेचर, द ज्वेलरी मेड बाय देम डू नॉट कोरोड वेरी इजीली और उसको हम सालों दर साल पहन सकते हैं बिना किसी भी प्रॉब्लम के, बिना किसी भी कोरोजन के. लाइक आयरन, कॉपर, दे आर यूजिंग इन मेकिंग हाउस होल्ड यूटेंसिल्स. लाइक क्रोमियम इज यूज इन इलेक्ट्रोप्लेटिंग. इलेक्ट्रोप्लेटिंग मीन्स द कवरिंग ऑफ द वन मेटल ओवर द अदर मेटल. तो यस, इसलिए भी हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए क्रोमियम, निकल, इनको यूज करते हैं. देन एल्यूमिनियम कैन ऑल्सो यूज इन रैपिंग पर्पजेज. एल्यूमिनियम फॉइल इज अवेलेबल इन द मार्केट विच इज यूज फॉर मोस्ट ऑफ द पर्पजेज. सिल्वर एंड गोल्ड कैन ऑल्सो बी यूज टू कवर द स्वीट्स विच आर अवेलेबल इन द मार्केट. तो हम उसके लिए भी यूज करते हैं. लेड इज यूज इन द कार बैटरीज. सो वी कैन सी अ नंबर ऑफ यूजेज आर देयर ऑफ द मेटल्स. इनमें से बहुत सारे मेटल्स ऐसे हैं जो हम रोज डे रूटीन की लाइफ में जिनसे हम गो थ्रू होते हैं, जिनको हम यूज करते हैं. सो मेटल्स प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन आवर लाइफ. नाउ लाइकवाइज मेटल्स, नॉन मेटल्स आर ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट इन आवर डेली लाइफ. लाइक ऑक्सीजन वी आर यूजिंग फॉर द रेस्पिरेशन. यस, इफ ऑक्सीजन विल नॉट बी देयर इन द नेचर देन वी कांट सर्वाइव. एंड उसके अलावा हाइड्रोजन, हाइड्रोजन इज अ नॉन मेटल. इट इज यूज इन द हाइड्रोजिनेशन ऑफ द वेजिटेबल ऑयल. एक्चुअली दिस इज अ कंसेप्ट ऑफ द फोर्थ चैप्टर जो हम डिटेल में डिस्कस करते थे, बट दिस टाइम इट इज रिड्यूस्ड. अब ये जो डिलीटेड सिलेबस है उसमें ये कट हो गया है, तो हम थोड़ा सा ओवरव्यू उस टाइम पे कर सकते हैं. अदरवाइज लिक्विड हाइड्रोजन कैन ऑल्सो बी यूज इन द रॉकेट फ्यूल्स. ये बहुत ज्यादा एनर्जी देते हैं. इट कैन ऑल्सो बी यूज इन द न्यूक्लियर फ्यूजन फिजन रिएक्शन. यहाँ पे एटॉमिक बम बनाने के लिए भी हम हाइड्रोजन को यूज करते हैं. इसके अलावा नाइट्रोजन कैन बी यूज टू फॉर्म द अमोनिया. इट विल कंबाइन विद हाइड्रोजन टू फॉर्म अमोनिया इन द प्रेजेंस ऑफ आयरन.
तो यस आयरन इज अ मेटल, इट इज ऑफ द यूज ऑफ द आयरन, आयरन कैन बी यूज इन मैन्युफैक्चरिंग ऑफ द अमोनिया एंड दिस प्रोसेस इज नोन एज हेबर्स प्रोसेस. तो बेसिकली हाइड्रोजन एंड नाइट्रोजन आर नॉन मेटल्स विच आर यूज इन हेबर्स प्रोसेस टू फॉर्म द अमोनिया. तो ये यूज है. इसके अलावा नाइट्रोजन कैन बी यूज इन मेकिंग नंबर ऑफ एसिड्स. ये नाइट्रिक एसिड बनाता है. उसके अलावा इट इज यूज इन मेकिंग द फर्टिलाइजर्स फॉर द क्रॉप्स. फर्टिलाइजर्स बनाने का काम करते हैं. नाइट्रोजन कैन ऑल्सो बी यूज इन द पैकिंग पर्पजेज. जो भी पैकेट्स वगैरह हमें मार्केट में मिलते हैं खाने के आइटम्स के, चिप्स कुरकुरे जो भी, वॉट एवर यू आर ईटिंग, तो उसमें एक एयर फिल्ड होता है. इट इज फिल्ड विद द नाइट्रोजन एज इट इज नॉन रिएक्टिव गैस. ये रिएक्ट जल्दी से नहीं करती है इसलिए इसको फिल किया जाता है. सो नंबर ऑफ यूजेस आर देयर ऑफ द नाइट्रोजन. फिर अगर हम सल्फर की बात करते हैं, सल्फर कैन ऑल्सो बी यूज फॉर मेकिंग द फर्टिलाइजर्स. ये फर्टिलाइजर्स बनाने का काम करता है. सल्फर कैन ऑल्सो बी यूज इन मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड. सल्फ्यूरिक एसिड इज द स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड नॉन इन द वी फॉर्म्ड. जो भी हमने अभी तक जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड बनाया है दिस इज सल्फ्यूरिक एसिड. इसके अलावा सल्फर कैन ऑल्सो बी यूज इन वल्केनाइजेशन ऑफ रबर. वल्केनाइजेशन ऑफ रबर एक्चुअली क्या होता है, द रबर विच वी आर गेटिंग फ्रॉम द प्लांट्स इट्स वेरी सॉफ्ट. इट कैन बी ब्रेक्स वेरी इजिली, बहुत इजिली ब्रेक हो जाता है. लेकिन हम रबर्स को यूज करते हैं इन रिमूविंग पर्पजेज लाइक किड्स आर यूजिंग. इसके अलावा हम रबर को यूज करते हैं मेकिंग द टायर्स. तो डिफरेंट पर्पजेज हैं. तो टायर वाला जो रबर है जो इतना हार्ड कैसे हो गया अगर वो इतना सॉफ्ट है, बाय द प्रोसेस ऑफ वल्केनाइजेशन ऑफ रबर. वल्केनाइजेशन में हम इस सल्फर को ऐड कर देते हैं रबर में जिससे उसका स्ट्रेंथ बढ़ जाता है, वो थोड़ा स्ट्रांग हो जाता है. तो यस इसलिए हम सल्फर को यूज करते हैं. सो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट यूज ऑफ द सल्फर, वल्केनाइजेशन ऑफ रबर, जो आप हायर क्लासेस में डिटेल में डिस्कस करते हो पॉलीमर चैप्टर में. तो यस दीज आर मेनी ऑफ द यूजेज ऑफ द नॉन मेटल्स. सो हेयर आर कंसेप्ट रिगार्डिंग द मेटल्स एंड नॉन मेटल्स कवर्ड from this of this chapter and now we are taking some of the problems related with it. Now some of the problems related with this, actually in paper it will be not asked like ki what will happen when sulfur will react with oxygen, when metal will react with water. It will not come as a direct question. वो कहीं ना कहीं घुमाकर कुछ ना कुछ पूछेगा एग्जामिनर. तो सम ऑफ द क्वेश्चंस आर हियर एंड रेस्ट ऑफ द क्वेश्चन यू कैन डू फ्रॉम एनी ऑफ द बुक विच इज प्रेजेंट विद यू. ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, एन एलिमेंट रिएक्ट्स विद ऑक्सीजन टू फॉर्म एन ऑक्साइड. एन एलिमेंट रिएक्ट्स विद ऑक्सीजन टू फॉर्म एन ऑक्साइड विच डिजोल्व इन डायल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड. एक एलिमेंट है कोई भी एक्स वाई जेड जो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है, अपना एक ऑक्साइड बनाता है. XO2 हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, कुछ भी हो सकता है. एंड विच डिजोल्व इन द डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड, उसमें वो डिजोल्व हो गया. ठीक है, ये हमें क्वेश्चन ने दिया हुआ है. उसके बाद ऑक्साइड फॉर्म्स ऑल्सो टर्न्स अ सॉल्यूशन टू रेड लिटमस ब्लू. व्हाट इज द एलिमेंट ऑफ मेटल और अ नॉन मेटल, एक्सप्लेन योर आंसर. आपको ये बताना है वो रेड लिटमस को ब्लू में भी चेंज कर रहा है तो वो मेटल है कि नॉन मेटल है. रेड लिटमस को ब्लू में चेंज कर रहा है तो वहां से हमारे पास डायरेक्ट पता लग गया कि वो मेटल है, लेकिन हमें एक्सप्लेन इस बेसिस पे भी करना है. तो ये कोई भी चीज मेटल्स और नॉन मेटल्स दोनों ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करके अपने ऑक्साइड बना सकते हैं, लेकिन सिर्फ मेटल कैन डिजोल्व इन एसिड्स, वो ही सिर्फ एसिड के साथ रिएक्ट कर सकता है. तो बाय दिस स्टेप वी कंक्लूडेड दैट द गिवन एलिमेंट इज अ मेटल एंड दिस इज गिवन अ, दिस विल गिव अ कंफर्मेटरी टेस्ट इन दैट. तो ये कंफर्म करेगा कि वो जो गिवन एलिमेंट है वो मेटल ही है. इस तरह से आपको एक्सप्लेन करना है. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग एलिमेंट वुड यील्ड अ बेसिक ऑक्साइड. सल्फर, फॉस्फोरस, सोडियम एंड सिलिकन. आपको चार एलिमेंट दिए हुए हैं और आपको बोला गया है कि कौन सा बेसिक ऑक्साइड बनाएगा. यू नो दैट ओनली मेटल्स कैन फॉर्म द बेसिक ऑक्साइड एंड अमंग दिस फोर ओनली सोडियम इज अ मेटल. सो ऑब्वियसली इट विल ओनली फॉर्म द बेसिक ऑक्साइड. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग कैन डिस्प्लेस हाइड्रोजन फ्रॉम एसिड्स टू फॉर्म सॉल्ट्स. इनमें से कौन सा
हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देगा एसिड में से. यू नो दैट कि ओनली मेटल्स कैन डिस्प्लेस हाइड्रोजन फ्रॉम द एसिड्स, नॉन मेटल डू नॉट रिएक्ट विद एसिड्स. सो दैट मीन्स इट इज ओनली सोडियम विच कैन डिस्प्लेस हाइड्रोजन फ्रॉम इट्स एसिड्स एसिडिक सोल्यूशन. नाउ नेक्स्ट वन इज प्रत्यूष टुक सल्फर पाउडर ऑन अ स्पैचुला एंड हीटेड इट. ही कलेक्टेड द इवॉल्व्ड यानी कि गैसेस बाय इन्वर्टिंग अ टेस्ट ट्यूब ओवर द बर्निंग सल्फर. तो व्हाट विल बी द एक्शन ऑफ दिस गैस ऑन ड्राई लिटमस पेपर एंड मॉइस्ट लिटमस पेपर. सल्फर को हमने हीट किया, दैट मीन्स सल्फर विल फॉर्म सल्फर डाइऑक्साइड. उसने इस गैस को कलेक्ट किया एंड ही ऑब्जर्व द एक्शन ऑफ दिस गैस ऑन ड्राई लिटमस पेपर एंड वेट लिटमस पेपर. तो क्या आपके पास लगता है क्या रिएक्शन आना चाहिए? तो ड्राई के अंदर तो ये नो चेंज एंड इट विल शो कलर चेंज इन वेट लिटमस पेपर. इट विल शो ब्लू लिटमस टू रेड. दैट मीन्स दिस पर्टिकुलर ऑक्साइड इज एसिडिक इन नेचर. सो बेसिकली बेटा आप लोगों को इस तरह के क्वेश्चंस पेपर में मिलेंगे, डायरेक्ट पेपर में क्वेश्चन नहीं मिलेंगे. और मेनी मोर क्वेश्चंस वी आर गोइंग टू डिस्कस इन आवर टेस्ट और इन आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ द सिलेबस. हम डिटेल में सब कुछ ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस करेंगे. तो ये सम ऑफ द क्वेश्चंस आर एक्सप्लेन्ड हेयर ऑल्सो. सो दिस इज ऑल अबाउट फॉर टुडेज वीडियो. थैंक यू.